बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर से नादर ब्रोचकोट फॉर्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक खूबसूरत लाट दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस हैं, इनकी एज, उम्र और वेट, वज़न क्या है, पूरी डिटेल मैं आप तक शेयर करूँगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोचकोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। वीडियो को आप देखिए, आगे दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय देनी, किस कंट्री के शहर से आप दोस्त मेरी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, ये आप दोस्तों ने बाकायदा कमेंट में राय ज़रूर देनी है। मेरे प्यारे दोस्तों, लाजवाब है माशाल्लाह, सेहतमंद, एक्टिव और एक से बढ़कर एक है। जो दोस्त ख़रीदारी करना चाहता है, टोटल 35 पीस हैं, इसमें 3 अदद मेल हैं, 3 अदद मेल हैं और अल्हम्दुलिल्लाह 32 अदद जो है वो फ़ीमेल हैं। जो फ़ीमेल 32 है माशाल्लाह सारी की सारी एक्टिव हैं और सारी की सारी लाजवाब हैं, सेहतमंद हैं। जिस दोस्त को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म का विज़िट करें। लोकेशन डेरा गाजी खान, न्यू डिफेंस व्यू, नादर ब्रोचकोट फार्म, बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है। इस फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी आना चाहते हो, वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान, न्यू डिफेंस व्यू, नादर ब्रोचकोट फार्म, बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का जानवर आप दोस्तों को इंतहाई मुनासिब और माकूल दाम में मिलेगा नादर ब्रोचकोट फार्म पे। सस्ते, मियारी, अच्छे जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो तो इसीलिए नादर ब्रोचकोट फार्म का विज़िट करें। हर कैटेगरी का जानवर आपको मिलेगा, हर तरह की सहूलत मैसर होगी नादर ब्रोचकोट फार्म पे। मेरे दोस्तों, प्राइस मैं आप तक शेयर कर देता हूँ, इंतहाई मुनासिब दाम है। मुख्तसर वीडियो बना रहे हैं मेरे दोस्तों। ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता कि देखना भी सवाब है। सुन्नत वाला काम है अल्हम्दुलिल्लाह, नफ़ा बख्श बिजनेस और मुनाफा बख्श कारोबार है। इस काम को आप दोस्त तरजीह दें। अल्हम्दुलिल्लाह इसके रखने में आपकी गुर्बत का खात्मा होगा और आपके रिज़्क़ में इजाफा होगा। प्राइस अब आपके सामने मैं शेयर कर रहा हूँ, इंतहाई मुनासिब और माकूल दाम। जिस भाई को ये पूरा लाट चाहिए सिर्फ 16,500 प्राइस है, सिर्फ 16,500 के हिसाब से। जिस दोस्त को पूरा लाट चाहिए 16,500। ये देख रहे हैं मेरे दोस्तों, इनकी उम्र मैं अब तक कंफर्म कर देता हूँ। इंशाल्लाह वेट, वज़न भी आप तक शेयर करूँगा। उम्र मेरे दोस्तों 10 माह, 11 माह और साल वाली, यानी कि 10 माह, 11 माह, 1 साल इनकी उम्र है। और अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिटी नस्ल आपके सामने, इसमें ज़्यादा तादाद में वाइट, गुलाबी ओरिजिनल चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके सामने हैं। बाकी शेरा प्रिंट भी है और अल्हम्दुलिल्लाह नागरा बीतल में भी 1-2 दाने हैं और मक्खी चीने भी 2-4 दाने हैं। इसी तरह माशाल्लाह मैक्स में लाट है और ज़बरदस्त लाट है, VIP है और सेहतमंद है। प्राइस 16,500 टोटली है। 35 दाने, 3 अदद मेल हैं और 32 अदद फ़ीमेल है। जिस दोस्त को ये पूरा लाट चाहिए मुझसे रब्ता करें, मेरे फार्म का विज़िट करें। बार बार आप दोस्त रिक्वेस्ट है कि आप दोस्त खुद हैं, लाइव आगे मेरा फार्म देखें, लाइव आगे जानवर देखें, आप अपनी मर्ज़ी पे चॉइस करें, अपनी हैसियत, अपनी गुंजाइश के मुताबिक ख़रीदारी करें। इंतहाई मुनासिब दाम। लाइव में वज़न इनका मेरे दोस्तों कुछ 30 से लेकर 32, 35, 40 के जी तक इनका लाइव में वज़न है। प्राइस 16,500। एक ज़बरदस्त ऑफ़र दी जा रही है आप दोस्तों को। जो भी भाई ख़रीदारी करना चाहता है, गुजारिश है मेरे फार्म का विज़िट करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी आना चाहते हो, वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन जो है वो आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। और ये देखिए मेरे दोस्तों, सुन्नत वाला काम है, नफ़ा बख्श बिजनेस, मुनाफा बख्श कारोबार। ज़िम्मेदार तो गोट्स और शीप जचती है। आज ज़बरदस्त मैंने आपको ऑफ़र दी है। जो दोस्त भी ख़रीदारी करना चाहते हैं जल्द से जल्द मेरे फार्म का विज़िट करें। अगर आप ऑनलाइन ख़रीदारी करना चाहते हैं तो कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। ऑनलाइन चीज़ों मिलेगी जो आपको दिखाई जा रही है। मेरे फार्म पे ना जानवर में रद्द-बदल होगा, ना किसी किस्म की चेचिंग होगी। हर ऐब नुकूं से पाक है नादर ब्रोचकोट फार्म। आने से पहले आप मुझसे रजू करें, रब्ता करें कि नादर भाई ये लॉट खड़ा है या सेल हो गया है। और खड़ा होगा तो आप टोकन वगैरह जल्द, जो भाई भी ख़रीदारी करेगा तो जल्द मुझसे रब्ता करें और अल्हम्दुलिल्लाह आप टोकन वगैरह करवा दें तो मैं जानवर आपके लिए
رکھ سکتا ہوں. آپ کل آئیں پرسوں ہیں ترسوں ہیں 2-4 دن میں آپ تک جانور رکھ سکتا ہوں. آپ 2-3 دن کے بعد بھی اٹھا سکتے ہیں. چیز زبردست ہے. آفر بھی ہے بھی ماشاءاللہ جانور ہے. اور ایک میں نے آپ کو اچھی آفر دی ہے. خریدنا چاہتے ہو تو یہ لاٹ زبردست ہے میرے دوستو. میں امید کرتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک شیئر کریں. آپ دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست انجوائے کریں. ابھی تک بھی میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ کوڈ فارم کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بسہولت آپ دوستوں تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے میرے دوستوں. اس وقت میں آپ دوست سے چاہوں گا اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کوڈ فارم دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کوڈ فارم.